हेलो गाइज, वेलकम बैक टू ए न्यू ब्लॉग वीडियो। और आज है गाइज हम लोग का छुट्टी, क्योंकि अभी नवरात्रि चल रहा है। तो हम लोग जा रहे हैं आज गाइज वाटरफॉल। तो देखते हैं आज कैसा एक्सपीरियंस रहता है। तो बने रहिए हमारे प्यारे से इस ब्लॉग में। मिलते हैं गाइज। अभी गाइज आ गए हैं कैंपस में, और अभी गाइज कैंपस का सीन दिखाते हैं आपको। यह है गाइज अपना प्यारा सा कैंपस, और ये हमारा मित्र। तो गाइस अभी आ गए हैं ऑटो में, और हमारे साथ है अंकित, पीछे बैठा हुआ है। और इधर है गाइस अपना यूनिवर्सिटी, जो कि पीछे से इतना प्यारा दिख रहा है। सो गाइस अभी रुके हैं, और यहाँ पे मस्त वाला झरना है, आपको दिखाते हैं कैसा है। तो प्यारा सा झरना, और गाइज काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। गाइज यहाँ पे तो अभी फ़ोटो शूट चल रहा है। ये है गाइज प्रदीप, और ये प्रियांशु, जो कि अभी फ़िलहाल के लिए कैमरामैन बना हुआ है। और ये गाइज अंकित, ये हूँ मैं गाइज, आपका प्यारा ब्लॉगर भाई। मज़ा आ रहा है गाइज। हॉस्टल में रहते रहते बोर हो गया था, इसीलिए आ गया हूँ बाहर, और आज गाइज पूरा मज़ा करेंगे। ये है गाइज यहाँ का टेम्पल, और यहाँ पे हमने प्रसाद भी खाया। यहाँ पे बजरंग बली का टेम्पल है गाइज। सो गाइज फाइनली यहाँ पे पहुँच गए हैं, और ये गाइज अपना सारा ग्रुप, और आपको दिखाते हैं यहाँ का सिनेमैटिक व्यू। ये है गाइज पहाड़, और ये रहा अपना टेम्पल, और उधर गाइज झरना है। तो अभी फ़िलहाल देखते हैं, दर्शन पहले करेंगे, उसके बाद झरना के पास जाएंगे। और अभी हमें गाइज टेम्पल के अंदर, और सामने है हमारे महादेव जी का मंदिर। तो अभी जाते हैं दर्शन करने। और ये है यहाँ का वाटरफॉल, और काफ़ी प्यारा लग रहा है गाइज। और ऊपर पहाड़ से पानी आ रहा है नीचे। फाइनली हम लोग दर्शन कर लिए हैं, और अब देखते हैं यहाँ पे कुछ नहाने का सीन होगा तो नहाएंगे। मज़ा आ रहा है गाइज यहाँ पे। अभी थोड़ा देर के बाद हम लोग नहाएंगे भी, क्योंकि झरना काफ़ी मस्त है और पानी बहुत ठंडा है गाइज। और गाइज देखिए, हम लोग यहाँ आए हुए हैं, पहली बार आया मैंने राजस्थान का। यहाँ घूमने का मौका मिला हम लोगों को यूनिवर्सिटी से पहली बार। फाइनली हम लोग का फ़ोटोशूट हो गया है। अब हम लोग जा रहे हैं। काफ़ी मज़ा आया गाइज यहाँ पे। ये है गाइज राजस्थानी गांव। ये है गाइज अंकल जी का घर। आ गए हैं गाइज छत पे, और आपको दिखाते हैं राजस्थानी गांव कैसा लगता है गाइज छत से दिखने में। ये गाइज गांव सेम बिहार जैसा ही है, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, पर अच्छा है गाइज। अच्छा है, जो भी है अच्छा। तो फाइनली गाइज हम लोग घूम के आ चुके हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।